अस्सलाम वालेकुम गाइस, की हाल चाल ने? ठीक ठाक हो? कम ते आए पहले दिन, ठीक है। ते कुछ करने ठीक है, दोबारा तो कम ते आ गया लाहड़ी दी ते इलैक्ट्रीशियन का काम है अपना, जिन्हों कहने लोड़ पे को बिजली बुजली दी, को वायरिंग शायरिंग जूड़ा परां दी सैट करा ले साढ़े को कारीगर ते बाकी साढ़ा पहला मौसम देखो बदल शदल देख रहे हो मौसम। और प्लेइंग ग्राउंड सामने बल्दी वाले लगे दे ने। आ मेन रोड है अपना जसोड़ा माल, पिंड भी जसोड़ा है, ठीक है जी। तो बाकी हूँ कुछ करने तो फिर तुहानू बहाने नाल, ठीक है गाइस। चल बहना ही पैना रखो साजिए फिर। लो जी लंगर माफिया। गाइस हमारे न्यू साजी लगे हैं, ये हमारे साजी हैं, एक ये शहीद हैं, ये इनके भाई हैं, ठीक है, और एक मैं। ड्रिंकिंग वाटर, क्योंकि पानी बहुत लाजमी है।
ਕਰਾਂਗੇ।